नमस्कार दोस्तों, कंस्ट्रक्शन वर्क में आपका स्वागत है। ये देखिए, अभी हमारा यह स्ट्रक्चर था। पहले इसमें पूरा पानी भरा हुआ है। पहले एक बार हमने बंड बनाया था, बट वो पानी का प्रेशर इतना ज़्यादा था कि वो हमारा बंड टूट गया फिर से। अभी फिर से उसे बंड को हम बना रहे हैं। एक्सकेवेटर लगा हुआ है। देखिए, पूरे स्ट्रक्चर का पानी निकाल के लेफ्ट साइड का हो गया स्लैब, राइट साइड का वर्क चालू करना है। यहाँ से बंड हमारा टूट गया था, तो फिर से इसे बंड बना रहा हूँ। उसके बाद काम चालू होगा।